अगर मेरे छोटे भाई की तबीयत खराब नहीं हुई होती तो आज हम चले ही जाते अपने ट्रैक्टर को मॉडिफाई करवाने। तबीयत ठीक नहीं है इसलिए सुबह मैं डॉक्टर के पास ले आता हूँ। अपने छोटे भाई को 3-4 इंजेक्शन लगवाए, साथ में कुछ गोली दवाई ली। लेकिन आज पापा भी बाहर जाने वाले थे, उनको भी पैसे की जरूरत थी, इसलिए सीधा हम पहुंच जाते एटीएम पे। यहाँ से 10,000 रूपए निकाले और ये पैसे ले जाकर मैं अपने पापा को दे देता हूँ, क्योंकि पापा उनके दोस्तों के साथ कहीं घूमने जा रहे हैं। फिर हम भी सीधा घर पे चल देते हैं, क्योंकि घर पे भी स्टूडियो बनने का काम चल रहा है। घर पे पहुंचकर देखा तो स्टूडियो का आधा काम कंप्लीट हो चुका था। इतनी देर में पता चलता है माता श्री की तबीयत खराब हो गई, उनको भी इंजेक्शन लगवा के लाना था, इसलिए फिर से हम मार्केट की ओर चल देते हैं। इस बार हम दूसरे डॉक्टर के पास जा रहे थे, क्योंकि माता श्री को निकल रहे थे महाराज, जिनका इलाज थोड़ा डिफरेंट होता है। फिर माता श्री को भी इंजेक्शन लगवाए। इतनी देर मुझे घर से कारीगर का कॉल आ जाता है, घर पे खिलो की जरूरत है। मार्केट से खिले लेकर हम सीधा घर पे चल देते हैं, क्योंकि आज ही हमने यूट्यूब स्टूडियो की साइज और बढ़ा दी, जिससे काम भी थोड़ा ज्यादा बढ़ गया था। बोलिए जय श्री सीताराम।